दा गुजारा असा ते तेनू रब मने। तेरी बेटी का बाप, तेरे बिना नहीं है दिल दा गुजारा। देखो ऐसी बात नहीं है, ये बकचोदियाँ हमने भी खूब की हैं, तगड़े वाले आशिक हैं हम, ठीक है। तो ज्ञान दे रहे हैं गुरुजी, ले लो थोड़ा, ये बकचोदियाँ बंद कर दो। तो रब मानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि रब जिंदगी देता है और ये चोदी पर जिंदगी लेता है। इसलिए पढ़ो लिखो, दिमाग विकास करो, बहन चौदह।